चलो भाई कोको, आपके खुलने का टाइम हो गया। स्पैरो को नहीं खोलते क्योंकि स्पैरो जो है वो बहुत ही तंग करता, ये काटना शुरू कर देता है, टुकना शुरू कर देता है, इसलिए आज स्पैरो नहीं खुलेगा क्योंकि ये चीज़ें टुकता है। ये इसने सारा ख़राब कर दिया, ये इसने सारा ख़राब कर दिया और ये इसने सारा ख़राब कर दिया। तो इस वजह से आप तो बाहर नहीं निकलोगे। हाँ, अगर लोग रिक्वेस्ट करेंगे ज़रूर आपको बाहर निकालूंगा मैं।